तेरी चाहत से रूबरू हुए हैं जब से माहर, सच कहूँ तो दुश्मन भी दोस्त लगने लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप और आपके अपने सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट माहर और आज का गेम हम जो शुरू करने वाले हैं उसका नाम है रेजिडेंट ईविल विलेज। सो ये गेम जो है, जो हमने प्रीवियसली गेम खेला है अपने चैनल पर रेजिडेंट ईविल 7, उसका सीक्वल है कि जिसमें इथन एक बेकर फैमिली से लड़ता है अपनी बीवी को बचाने के लिए, और कैसे है वो अपनी बीवी को बचा के वापस ले के जाता है। और अब इस गेम में हम फाइंड आउट करेंगे कि वो अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी जी रहे हैं या नहीं जी रही है, क्या प्रॉब्लम्स उनमें आते हैं, इस गेम में हम फाइंड आउट करेंगे। चले शुरू करते हैं, उम्मीद है आप मेरे साथ बने रहेंगे, आपको भी मज़ा आएगा। Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across what deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the fish king appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. "Gifts we gave, but more you took." Oh, ye rahi Mia. So more in turn. तो इनका एक बच्चा हो गया, छोटी बेटी है इनकी। हाँ हाँ, उन्हें एक उसे एक हॉरर स्टोरी सुना रही है। There. She's asleep. सो गई है वो। What is with the creepy story? She's only 6 months old. और इंतन उसे बोल रहा है कि तुम उसे ऐसे डरावनी कहानियां क्यों सुना रही है, वो बहुत छोटी सी है, 6 महीने की है वो। Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. वो कह रहे हैं रोज को, वो कहती है रोज को माइंड नहीं होती, पर रिंटन बोलता है कि बिकॉज उसे वो छोटी है, उसे तो कैसे पता चलेगा। इट्स नॉट, नेवर माइंड, आई एम सॉरी, बट आई एम नॉट पैरानॉइड, आई एम जस्ट कॉशियस। देन गो कॉशियसली टेक योर डॉटर टू बेड, आई फिनिश डिनर। वो कितनी प्यारी है ये। चले जी, उसने कहा है कि Your mother doesn't want to remember it. I can't blame her. क्या वो रिमेम्बर नहीं करना चाहती? वो कहते तुम्हारी माँ जो है रिमेम्बर नहीं करना चाहती, मैं उसे ब्लेम नहीं कर सकता। क्या रिमेम्बर नहीं करना चाहती? बरल उसने जो हमारा अभी मिशन है, उसने ये कहा है कि रोज को जाके ऊपर डालो सोने के लिए और मैं नीचे डिनर कुक करती हूँ। और हो रही है वो। उसे सुला रहा है। It's like I said to your mom.
That book's too scary for you. करके जैसा कि मैंने तुम्हारी माँ से कहा है, वो बुक तुम्हारी बहुत स्केरी है तुम्हारे लिए। तो इस तरफ कमरा नहीं, ये तो बाथरूम है। कहाँ जाना है? इस तरफ जाके पहले देखते हैं, फिर उस तरफ जाते हैं। मेरे ख्याल से करीब है, उसने कहा है कि हम करीब ही हैं। ओ यही बच्चों का रूम होगा, वो उसका बेड रहा। नाइस। There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. वो कह रहा है परेशान नहीं हो, मैं नीचे ही हूँ। मैं डैडी जो है, तुम्हारे पापा जो है, उन जो फेरी टेल के मॉन्स्टर हैं, जो कहानी के मॉन्स्टर हैं, उन्हें तुम तक नहीं पहुँचने दूंगा। ठीक है जी। ये उसका फेवरेट टॉय है छोटी बेटी का, रोज का। It's not paranoia if they're really out to get you. Okay. तो ठीक है, ये एक जर्नल है जो कि मेरे ख्याल से इंथन खुद लिख रहा है। वो कह रहा है कि मैंने एक्सीडेंटली उसी माजरे का जिक्र किया जो कि हमारे साथ हुआ था। 3 साल हो गए अब उस माजरे को, जो कि वो वहाँ पे बेकर फैमिली में हुआ था। तो हम वहाँ पे गए और मैंने सिर्फ एक्सीडेंटली उसका जिक्र किया, लेकिन मियाँ जो है वो मेरे ऊपर गुस्सा होना शुरू हो गई। तो अब हम यूरोप में जो है आ चुके हैं, सेटल हो चुके हैं, अब आराम से रह रहे हैं। लेकिन क्यों ना हम उस बारे में बात करें जो कि 3 साल पहले हुआ था, क्योंकि मियाँ जानती है कुछ ना कुछ। रोज़ क्लॉथ फॉर टुमारो, ठीक है, उससे सुबह ये क्लोथ्स पहने उसके लिए रखे हुए हैं उन्होंने प्रेस करके। तो मियाँ ये जानती है, तो क्यों ना हम बात करके और उस चीज़ को अपने दिमाग से निकाल लें और अपने सारा ध्यान अपनी बेटी की तरफ दें, क्योंकि मुझे अभी भी लगता है कि मैं उन यादों में अभी भी बंद हूँ कहीं पे। और देखिए ये उनकी शादी की तस्वीरें हैं मियाँ की और वो सारी। हाँ ये उनकी तस्वीरें हैं, वो बेबी प्रेगनेंसी की एक्सरे पड़े हुए हैं। देख के अच्छा लगा कि यानी कि इनके पास, यानी कि सारी उन्होंने एक स्टोरी क्रिएट की हुई है कि बाद में क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ। वो छोटी रोज, उसके पैदा होने की उन्होंने तस्वीर लगाई हुई है सारी के सारी, साथ डिटेल भी लिखी हुई है। वो मैं पढ़ नहीं सकता, वरना ज़रूर पढ़ता। वहाँ पे है नहीं, वो देख के कह रहा है खुशी से, वो हंस रहे हैं फैमिली। तो वो कह रहा है कि इस चीज़ की उम्मीद कर रहा है कि मेरी फैमिली ऐसी ही हंसती खेलती रहे। ठीक है, इतनी ही तस्वीरें हैं। माशाल्लाह बड़ी क्यूट फैमिली है। चले अब नीचे चलते हैं, मेरे ख्याल से अब नीचे ही जाना है। चलें जी, इस तरफ से ही आए थे हम। ठीक हो गया, तो हमारा डिनर कुक हो रहा है और देख के बड़ा मज़ा आ रहा है, भूख भी लग रही है। क्योंकि जो बेकर फैमिली में हमने देखा था वो बहुत ही गंदा था। वो तो एक दफ़ा तो मैं रोटी छोड़ दी थी, एक दिन खाना ही नहीं खाया था मैंने। Is she okay? Sleeping like a, of course she is. Like a baby. Her papa is with her. That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. Oh, हाथ भी नहीं लगाने दे रही। What? The local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine. इसका बड़ा नाम बहुत weird है। But if you're gonna keep sulking all evening, ये किसी किस्म का सूप लग रहा है। You really have to stop worrying. वो कह रही कि तुम्हें परेशान होना छोड़ना पड़ेगा। I'm new in Louisiana. The pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? कहता है कि तुम्हें लुइजियाना में ढूंढना और तुम्हें क्रिस को हमें इधर मूव करना, जिस जो ऑफिसर एंड पे आया था, और फिर हमें इधर मूव करना, फिर रोज का पैदा होना, सब कुछ बहुत जल्दी हुआ। तुम क्या चाहते हो कि हम वो सब कुछ भूल जाएं? I don't understand why you are so. ये क्या हो गया? उससे गोली लग गई है। Get down. ओ नहीं, मार दिया मियाँ को, शुरू में ही मार दिया उन्होंने। नो, इधर इज नो वे कि वो बचे। ओ गया सब कुछ बाढ़ में। शिट, ये किसने मार दिया? मियाँ, ओह गॉड। क्रिस, व्हाट द हेल? सॉरी। No!
ओह नहीं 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 व्हाट व्हाई ये तो वही ऑफिसर है जो उस गेम की स्टोरी पे एंड पे आया था हमें हमारी फैमिली को बचाने के लिए शिट ये कोई ख्वाब देख रहे हैं हम ये रियलिटी है वो छोटी बच्ची को भी लेके जा रहे हैं वो रोज व्हाट द हेल यू डूइंग विद माय डॉटर पैक इट सिक्योर सर टेक हिम अवे आई सेड गेट योर हैंड्स ऑफ हर Ethan, no. Ethan उसे रोकने की कोशिश कर रहा है पर वो कह रहा है नहीं उसकी बेटी को उन्होंने पकड़ लिया ये क्या माजरा चल रहा है ये ख्वाब ही होना चाहिए कि ख्वाब नहीं है ये यार एक मिनट में उन्होंने ये दुनिया ही पलट दी Ethan की इतनी मुश्किल से हमने ये फैमिली सारी इकट्ठी की थी यानी कि ये सारा कुछ बना था और इसी बंदे ने इन्हें हेल्प की थी सेटल डाउन होने के लिए और अब यही इनकी फैमिली को ख़त्म कर रहा है ख्वाब देखा ना ख्वाब लग रहा है कहा था मैंने ख्वाब देखी ये ख्वाब है ये ख्वाब हम देख रहे हैं No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. ये किसी डॉक्टर के पास जा रहे थे उसने नेक्स्ट वीक की ने डेट दी है अपॉइंटमेंट दी है थिंक पॉजिटिवली ऑल राइट वी टॉक्ड अबाउट दिस आई नो वी हार्डली टॉक अबाउट एनीथिंग एल्स आई कीप टेलिंग यू इट्स नॉट रोज दैट आई एम वरीड अबाउट वेल देन व्हाट आर यू वरीड अबाउट लुक किस चीज के बारे में परेशान है पर वो कह रहा है किस चीज के बारे में तुम परेशान हो लेकिन वो उसे बताती नहीं है यू मैटर कहती कि हम मैटर करते हैं Is there something you're not telling me? वो उसे खुल के बता नहीं रही है वो कह रहे क्या है जो तुम मुझे बता नहीं रही हो Damn it. अब उसे काम से कॉल आ गई है ये मेरे ख्याल से उनकी प्रीवियसली लाइफ के जो उनके झगड़े हुए हैं उनमें से एक झगड़ा दिखा रहे हैं और ये छोटी बच्ची की पिक है माय लिटिल एंजल ये क्या हुआ पहले घर में हुआ अभी इधर पड़े हुए हैं ये क्या मसला है यानी कि मेरी तो अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा ये आगे स्टोरी चलेगी तो पता चलेगा कि क्या हुआ Jesus. किसी पैकेज के बारे में बात कर रहा है क्या वो पैकेज सेफ है And Rose. Who is this? Ethan पूछ रहा है कि डैड फील कहाँ है और रोज कहाँ है अपनी बेटी के बारे में तो वो कह रहा है तुम कौन हो ये तो एक सिक्योर फैसिलिटी पे सिक्योर जगह पे मैंने कॉल की है तुम्हें अथॉरिटी नहीं है यहाँ पे बात करने की शिट तो क्या हुआ क्या यहाँ पे गाड़ी उल्टी हुई है किसी खड्डे में गिर गई क्या मसला हुआ है इसके अंदर कुछ है क्या इसके अंदर नहीं मैं जा सकता ये बंदा मरा पड़ा हुआ है इसके क्या है लेमिनेट टारगेट रिकवर बॉडी सो स्क्योर रोज विंटर एंड Ethan विंटर मूव द टू साइड्स बट द इन्वेस्टिगेशन एटलीस्ट टू ट्रांसपोर्ट ऑफिसर टू अकॉम्पनी देम ओह तो इस फाइल के अंदर लिखा गया था कि इसकी बीवी मिया को मार दिया जाए और रोज और Ethan को दूसरी फैसिलिटी तक पहुंचाया जाए उनसे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए और दो ऑफिसर को हमारे साथ भेजा गया था जो कि क्लियरली मर चुके हैं लेकिन रोज़ अभी ज़िंदा है मेरे ख्याल से रोज़ की बॉडी इधर नहीं देखी गई क्योंकि अगर रोज़ की बॉडी हमें गेम वो उसे कुछ हुआ होता तो यहाँ हमें बिल्कुल पता चल जाता इसके अंदर बॉडी उसकी भी पड़ी होती अब एक यही रास्ता है जिसकी तरफ मैं जा रहा हूँ और जैसे ही Ethan चल रहा है मुझे लगता है कि इसे अच्छी चोट लगी है कोई ये शिवरिंग हो रही है उसे सर्दी में शिवर कर रहा है कांप रहा है और चल भी ऐसे रहा है जैसे जख्मी लोग चलते हैं ये तो शुरू से बहुत ही डरावनी लग रही है बहुत ही यानी कि झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ और मुझे बेरली कुछ नज़र आ रहा है और झाड़ियों में आवाज़ भी आ रही है किसी के चलने की किस तरफ जाना यार इस तरफ ये तो कांटे ये जगह बंद है क्या नहीं सी टू क्राउच ओ खून निकलना शुरू हो गया भाई
स्टार्ट हो गई है गेम। अच्छा सी से वापस हम खड़े हो सकते हैं। ये क्या पंगा है, कौन है यार? मैं सोच रहा था कि अभी कोई और गेम खेलूं, इसे नेक्स्ट गेम में एंटर करूं, पर ये सेंस करता था कि वो बहुत डर लग रहा है, सेंस करता था कि इस पार्ट को मैं कंटिन्यू करूं ताकि स्टोरी सारी कनेक्टेड रहे जो भी वॉच कर रहा है। ओहो ये तो कव्वे क्रो जो हैं वो मार के लटकाए हुए हैं इन्होंने। शिट, मेरे फिर से रोंगटे खड़े होने शुरू हो गए हैं। किसी कव्वे को किसी ने पकड़ा है क्या? बेचारा चिल्ला रहा है, खून की बूंदे हैं। मैं बस चल रहा हूँ, मुझे कुछ पता नहीं चल रहा कि मैं कहाँ हूँ, मैं बस चलता जा रहा हूँ। वो देखो कुछ निकल के भागा है हमारे सामने से अभी भी। ओ भाई साहब गए काम से हम, और अंधेरा भी इतना है ना, मेरे ख्याल से शाम का टाइम है, डेफिनेटली शाम का टाइम है क्या मैं कह रहा हूँ, लेकिन लाइट है हमारे पास। किसी कैबिन तक पहुँच गए हम, कैबिन के अंदर जाना होगा हमें। क्या है जी इस कैबिन में? ये तो फिर वो घर नहीं, ये कौन सी जगह है? ये वो घर नहीं हो सकते क्योंकि वहां पे बर्फबारी नहीं होती, क्योंकि वो पागल नहीं है वापस लियोजियाना में उसे इन्हें लेके जाएं। अच्छा इस तरफ से जाना होगा मेरे ख्याल से। कहाँ पे हैं हम अभी? तो कोई नहीं, मेरे ख्याल से कोई बड़ा सरप्राइज ये देने वाले हैं, हमारे यहाँ के खुली की खुली रह जाएंगी। ये कपड़े लटके हुए हैं, फाइल्स हैं, ये किसी किस्म का घर है, इसमें कुछ भी किसी किस्म का कचरा नहीं है, यानी कि क्लीन घर है, यानी कि बेकर फैमिली की तरह नहीं है। यहाँ पे कुछ पिल्स पड़ी हुई हैं, मेडिसिन पड़ी हुई है, प्लेट एक पड़ी हुई है, कुछ पड़ा हुआ, लेकिन खून की बूंदे हैं यहाँ पे। हाँ बाकी सब कुछ क्लीन लग रहा है यहाँ पे, मतलब कि कुछ राइट भी है और कुछ रॉन्ग भी डेफिनेटली है इस जगह पे, ये खून की बूंदों की वजह से। अब हम मेरे ख्याल से नीचे आ गए हैं डाउनस्टेयर, यहाँ पे काम ख़राब लग रहा है, यहाँ पे चीज़ें फिर गलना सड़ना शुरू हो गई हैं, जैसे बेकर फैमिली में थी, वहाँ पे तो ज़्यादा गली सड़ी थी ना, यहाँ पे अभी शुरू हो रही हैं। यहाँ पे क्या है? ओ ये किसकी तस्वीर है? ये किसी औरत की तस्वीर लग रही है, या देखते हैं आगे नेक्स्ट जा के फैम स्टोरी में क्या पता चलता है। क्या गिरा? ये किसी किस्म की सिंबल है, इसके ऊपर जो इनिशियल्स हैं वो डेफिनेटली नहीं पढ़े जा रहे, इस दुनिया की लैंग्वेज तो नहीं लग रही वो। इसे ओपन करते हैं। चूहा था और अंदर खून निकल रहा है। सही हो गया, थोड़ा वाटर पी है। ओह तेरी, छत पे है कोई? हाँ छत पे कोई लग रहा है, कोई है ऊपर से दौड़ रहा है। ऊपर तोड़ फोड़ होनी शुरू हो गई है यार, और हमें जाना भी ऊपर है। ये गेम क्यों ऐसा करती है हमारे साथ? पहले भी ऐसे तहखाने में पता गए थे पिछली गेम में जब मिया ऐसे पागल हो गई थी। ओह ये सारी चीज़ें तोड़ फोड़ हुई हुई हैं, नीचे से निकलना पड़ेगा मेरे ख्याल से हमें। हाँ ओह ब्लड के ऊपर से निकल रहे हैं, उसके हाथ पे सारा ब्लड लग गया, और कितनी रियल लग रही है ये, मतलब ग्राफिक्स तो ए क्लास हैं और इन्होंने रियल कर दिए हैं। और दिन में, यहाँ दिन निकल आया है, बाहर हम देख सकते हैं कि क्लियर तरीके से ना, सुबह सुबह का टाइम आ गया है, कोहरा पड़ा हुआ है, धुंध जिसे बोलते हैं हो गया हर तरफ। ये तो डेफिनेटली अब पता चल रहा है ये किसी किस्म के जंगल में है। हम इस तरफ से निकलना है, क्लाइंब ठीक है। आप तेज़ी से चलना शुरू हो गया इंतन, मेरे ख्याल से वो जो थोड़ी रिकवरी हुई है इसकी, वो चोट नहीं लगी होगी, जैसे हल्का हल्का दर्द होता है ना शुरू शुरू से गिरने में, मेरे ख्याल से वो होगा क्योंकि रिकवर हो गया। ओ तेरी, ये तो बहुत बड़ा कुछ चर्च टाइप है, ये जो देख रहे हैं साउंड, नीचे घर हैं, बहुत सारे घर बने हुए हैं। देखते हैं आगे जाके
किस फसाद में फंस गए हम फिर दोबारा। इस बंदे की लाइफ में कभी भी कुछ अच्छा नहीं होता बेचारे की। 3 साल अच्छी जिंदगी जी है, वो भी आपस में झगड़ झगड़ के, और अब ये मसला घोड़ा मरा पड़ा हुआ है यहाँ पे। तैयार हो जाए इंतन, फिर से वार्ड लगने वाली है अपनी। इसे ओपन करके देखते हैं। Maybe they're out. मुझे नहीं लगता, वो कह रहा है मुझे लगता है कि वो बाहर निकले हुए हैं, पर मुझे लगता नहीं है। जैसे तोड़ फोड़ हुई हुई है इंतन, दोबारा सोच लो, आलू नीचे गिरे हुए हैं, खाना गिरा हुआ है नीचे। मेरे ख्याल से अभी किसी ने ताज़ा ताज़ा खाना बनाया होगा, और खून भी पड़ा हुआ है। ओह नहीं यार, इधर हमें कुछ भी काम का नहीं मिला क्या? उधर से एक मिनट, इधर पहले मैं देख लूँ फिर मैं उधर जाता हूँ। इस तरफ से हम निकल आए हैं, दूसरी तरफ निकल आए हैं मेरे ख्याल से। मैं सारी जगह सर्च कर रहा हूँ ना, कहीं से कुछ बेहतर मिल जाए। हाँ, इस तरफ निकले हम। डू नॉट एंटर, ठीक है, इसमें हम एंटर नहीं हो सकते। अब मेरे ख्याल से इस तरफ ही जाना होगा। ये भी क्लोज लग रहा है मुझे। हाँ, ये भी क्लोज है, इस तरफ भी नहीं जाना हमने। पर वाइब कुछ अच्छी नहीं आ रही, क्योंकि पूरे की पूरी इस जगह पे ना, ये टाउन जो है, ये कस्बा, इस पर पूरी जगह पे एक सन्नाटा सा छाया हुआ है। यानी कि जब सन्नाटा छाया हो, कोई ऊपर चल भी रहा है, यानी कि मेरे पास पास कोई है जो मुझ पर नज़र रखे हुए है, मुझे फ़िलहाल पता नहीं चल रहा। पर इवेंचुअली वो कहीं ना कहीं मेरे सामने आने वाला ज़रूर है, या आने वाली है। इसमें कुछ है, ये क्लोज है, सारी चीज़ें बंद हैं, और जो ओपन है वो टूटी फूटी हुई हैं। मुझे सही मायने में पूछे तो बहुत डर लग रहा है। मुझे लग रहा है कि ये जंप स्केयर जो आते हैं ना, कमज़ोर दिल वाला इस गेम को नहीं खेल सकता। नो, डेफिनेटली नॉट। ये भी गाड़ी एक उल्टी हुई है यहाँ पे। अच्छा, ये वो जगह थी जहाँ पे हम आए हैं। ये यहाँ पे कुछ काम का नहीं है। ये भी गाड़ी उल्टी हुई है, ठीक हो गया। तो कमज़ोर दिल वाला, अगर जिसको हार्ट अटैक हुआ हुआ है बेचारा, वो अगर ये इस गेम को खेलेगा तो डेफिनेटली उसे एक हार्ट अटैक और आ जाएगा, जैसे इसमें जंप स्केयर्स हैं। What happened? Oh, यही तो मैं कब से बोल रहा हूँ कि क्या हुआ, तुम्हें अब पता चला है। तुम कह रहे हो बस वो बाहर गए होंगे। जब ऐसी तोड़फोड़ होती है इंतन, तो सब बाहर नहीं गए होते, कुछ ना कुछ रॉन्ग होता है। कब अंडरस्टैंड करोगे तुम? अच्छा, ये क्या है? लॉक ड्यू टू द मिसिंग होम ओनर, ठीक है। वो कह रहा है इसे लॉक कर दिया गया है क्योंकि इसका होम ओनर जो है, इसका रहने वाला मालिक जो है इस जगह का, वो मिसिंग है। सही हो गया। तो एक चीज़ की तो उन्होंने हमें एक्सप्लेनेशन दी है कि क्यों बंद है, बाकी चीज़ों की एक्सप्लेनेशन हमें नहीं मिली, ठीक है। ये डोर ओपन है, इसमें जाके देखते हैं, इसे नहीं खोल सकते। हाँ, ये तो वो बॉक्स हैं जो रेजिडेंट एविल 7 में होते थे, जिसे हम किसी नाइफ से या गोली से खोलते थे, और नाइफ भी ये पड़ा है। वाह जी वाह, उन्होंने उधर ही रखा हुआ। इसमें क्या है? ठीक है, बुरा टाइम आने वाला है। देख, मैंने कहा था ना, उन्होंने मेडिसिन उधर से उसी टाइम हमें दे दी है। ठीक है जी, इसे रखते हैं इधर। यार मैं इसे पकड़ के ले के आ रहा हूँ अब एफ से। हाँ, एफ से इसे प्लेस करना, ठीक हो गया। चीज़ों को हम अपनी अपनी जगह प्लेस करते हैं। ये क्या? Did they just run out of the house? ये तो खाना बना हुआ है। ये है क्या? ये क्या पीते हैं? सूप है, ये क्या है? मुझे तो समझ नहीं लग रही। यहाँ पे भी आलू है, आलू बहुत खाते हैं इस टाउन वाले। मेरे ख्याल से हर घर में आलू भर भर के पड़े हुए हैं। दूसरा घर है, इसे पीछे करते हैं। इस तरफ जाना है मेरे ख्याल से हमने। No, no, friendly. Oh, yaar. Who are you? Who sent you? Oh. Nobody. There was an accident down on the road. Kyun main is game ko dobara shuru kar leta hu? Awaaz aa rahi hai, kuch chhat pe hai, wo khamosh kar raha hai main. Oh no. They're coming. Wo keh raha hai koi aa raha hai, kaun aa raha hai? What the hell was that? Do you have a gun? What? Please tell me you have a gun. करे तुम्हारे पास गन है? वो कोई ऊपर है और आवाज भी बड़ी ड्रोनी आ रही है, हमें गन दे रहा है वो। लो जी, शुरू हो गया काम मेरे ख्याल से। उससे नजर आया मुझे कहां? मुझे नहीं नजर आया, कहां पे है?
उठा के लेगी कोई चीज उसे। ओ नहीं, उसका ब्लड नीचे गिर रहा है। ओ मैं भी पकड़ा। ओ ये कोई चीज है, हमें ऊपर खींच लिया किसी चीज ने। बिल्कुल दे रहा है। ओल यहाँ तो बहुत सारी बॉडीज हैं यार, कोई एक बॉडी नहीं डेड बॉडी, बहुत सारी डेड बॉडीज हैं। तो यहाँ पे डेफिनेटली कुछ रॉन्ग है, कुछ चीजें हैं यहाँ पे। ओ कितने ही बेचारे लोग मरे पड़े हुए हैं। ओ जीसस क्राइस्ट, इनके सर पे चोटें लगी हुई हैं। तो ये सारे कस्बे वाले यहाँ मार के फेंके हुए हैं इन्होंने। What the hell is wrong with this place? यही तो मैं कह रहा हूँ कि क्या गलत है इस जगह के साथ, कुछ ना कुछ तो गलत है। वो क्या है, वो आदमी है कोई? हेलो भाई साहब, हेलो यार, मुझे तो अच्छा लग रहा है। ओ यार पिछले एपिसोड में हाथ काट दिया था, इसमें उंगलियां खा गया वो, यार क्या मसला है। ओ यार गए काम से, काम सही नहीं लग रहा मुझे। ये क्या चीजें हैं, मार ले ने। मर गया मर गया मर गया, मर जा मर जा। What the hell? Yeah, what the hell? चले ये तो मर गए। ओ नहीं, उसका हाथ ही खा गए यार। इस बंदे की जिंदगी तो जंड हुई पड़ी है फुली, मतलब कि हमें अब कुछ ताला काटने के लिए कुछ चीज मिल गई है यहाँ पे। इस बंदे की जिंदगी फुट जंड हुई पड़ी है। पहली गेम में ये वो मियाँ ने इसका पूरे का पूरा हाथ काट दिया। बता रहे ने बेचारे ने वो स्टिचेस लगा के जोड़ा, उस फैमिली ने मेरे ख्याल से जोड़ा था। और इस गेम में पूरी की पूरा उन्होंने एक फिंगर खा गया कि दो फिंगर खा गया कौन, हाँ एक फिंगर खा गए वो, इसकी एक आधी फिंगर एक पूरी फिंगर खा गया वो। क्या यार इसको काटना है मेरे ख्याल से हमने कटर के साथ। ओ अभी तो गेम शुरू हुई है यार, आगे क्या होगा। पर एक इस गेम में अच्छी बात है कि ये एक डिलक्स अल्टीमेट वर्जन लिया हुआ है मैंने, जिसकी जिसमें एमओ जो है वो ख़त्म नहीं होगी। उसमें एमओ हमें बार बार ढूंढनी पड़ती थी, इसका मतलब है कि अनलिमिटेड एमओ है, बस हम स्टोरी इंजॉय कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं या फिर डर सकते हैं। कुछ अच्छा नहीं लग रहा मुझे, नथिंग, कुछ भी नहीं है। गोलियां किसी हमारे किसी काम नहीं आने वाली, क्योंकि गोलियां हमारे पास खत्म। ऊपर कोई चीज है मेरे ख्याल से यार, ऊपर हर चीज बंद है फिर भी कतरे गिर रहे हैं। यू कैन बैरिकेड द डोरवेज विद द, ओ वो कह रहा है इसे बंद कर दें। क्या कुछ गलत है क्या, कुछ ना कुछ होने वाला है। जो उन्होंने हमें कहा है कि दरवाजा बंद कर दे। ओ मुझे लगा कोई चीज ने खींच लिया नीचे, शिट। गोलियां अब मेरे पास काफी हैं, आने दो इन सालों को। ऊपर से भी उन्होंने सुराग कर लिया है। कुछ ना कुछ तो होने वाला है यहाँ पे, आवाज आ रही है। वो एक नहीं बहुत सारे लग रहे हैं वो, वो तोड़ रहे हैं, वो तोड़ रहे हैं। इन्हें ऐसे ही मारना पड़ेगा। अरे यार कहाँ जाऊं मैं, इस तरफ से कोई निकलने वाला है, इस तरफ से कोई निकलने वाला है। यार ये चले जाएं तो बेहतर है, क्योंकि डोर तो सारे क्लोज है, पर मुझे लगता नहीं ये जाएंगे। ये बहुत सारे हुए हुए हैं, बहुत सारे। ओ आ गए, एक अंदर आ गए। शिट
उसका सर तो उड़ा दिया मैंने। चले गए क्या? Is it over? मुझे नहीं लगता ओवर हुआ है, इट्स जस्ट गेटिंग स्टार्टेड। नहीं फिर भी इसमें शुगर आनी शुरू हो गई है। मेरे भाई इस जगह पे तो हर चीज की आवाज बंद कर दी है। वो हाथ कैसा लग रहा है बेचारे का। Survivors? कुछ सर्वाइवर्स वो कह रहे हैं इस फील्ड के करीब करीब कुछ जिंदा हैं। कौन से सर्वाइवर हैं? इस तरफ से आना है हमने क्या? इस तरफ से तो हम निकले नहीं हैं। हाँ इस तरफ से तो हम निकले हैं, तो किस तरफ जाना है हमने? इस तरफ से सारा कुछ बंद है। आवाज़ अभी भी उन चीज़ों की आ रही है मुझे। ये चीज़ लॉक है मेरे ख्याल से। उसी रास्ते पे हमने वापस जाना है, वो करीब ही हैं चीज़ें। चलें जी इस तरफ निकलते हैं। यहाँ पे क्या है? हमें इस घर में तो वो फाइट हुई थी जहाँ उस बूढ़े बेचारे की को ऊपर उठा के ले गए थे। ठीक हो गया, इस तरफ निकलते हैं अब। तो हमारे पास अब डोर को काटने के लिए चीज़ें हैं, तो इसका मतलब है कि हम और हमारे लिए चीज़ें अनलॉक हो गई हैं। इस तरफ से तो सब बंद है, इस तरफ जा के देखते हैं कुछ है यहाँ पे। नहीं है यहाँ पे भी कुछ नहीं है यार। जाना कहाँ पे है? मैं कुछ मिस कर रहा हूँ क्या? इस तरफ से जा के देखते हैं। यहाँ पे भी सब क्लोज है। इस तरफ जा के देखते हैं, यहाँ सब बंद है। वेट अ मोमेंट, वेट अ मोमेंट। हाँ इस घर से इस तरफ निकलना था। हाँ उन्होंने यहाँ से बैरिकेड तोड़ा हुआ है, सही हो गया। इधर कुछ है क्या? ओए चुड़ी के ठहर जा, वेट कर। तो भाग गए, ये तो बहुत सारे हो गए हैं यार। कहाँ पंगा ले लिया मैंने। सर्वाइव द अटैक, वो कह रहे हैं किसी तरह अटैक से बचें। इसके अंदर नहीं जा सकता मैं, मैंने मारे जाना। मर जा। तो यार ये तो बहुत सारे हैं। मेरे ख्याल से एम लॉक ऑन हुआ हुआ है, जो कि मैं सही से एम नहीं कर पा रहा। पॉइंट्स हैं, गन पाउडर है। ऊपर निकल ले मेरे भाई, ऊपर निकल ले। क्या कर रहा तू? ओ शॉटगन, शॉटगन, शॉटगन पकड़। ओके इसके नीचे कोई है क्या? There's no end to them. ओ, वो कह रहा है उनका कोई एंड नहीं है, वो बहुत सारे हैं मेरे ख्याल से। ओ नहीं नहीं नहीं, मैं इसके अंदर छुपा हुआ हूँ। इधर से मुझे जरा एंगल कंट्रोल करने में जरा आसानी होगी। अगर इधर से आते भी हैं तो बाहर तो बहुत सारे एंगल हैं। कोई कोई आ रहा है अंदर? शिट, ऐसे फील हुआ जैसे अंदर कोई है। कोई कोई है? ओ नहीं, मैं क्या पागल हो रहा हूँ? मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मेरे है। मुझे अपनी बॉडी थोड़ी सी नजर आई है ना, ध्यान रखना पड़ेगा। आ गया आ गया आ गया, बस इसी कोने में रहता हूँ। पॉइंट्स, कोई आ गया आ गया। यार आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं। वो ऊपर चढ़ जाओ, ऊपर चढ़ जाओ, ऊपर चढ़ जाओ, चढ़ सकते हो? यार रोकते खड़े हो। जब भी मैं आता हूँ इस गेम के अंदर, ये किस चीज़ की आवाज़ थी? ओए कोई चीज़ है ऊपर, पूरे का पूरा घर हिल रहा है। ये किसी की स्कल है? ऊपर कोई चीज़ है। शिट, कम ऑन, मैं स्क्रीन से पीछे होता जा रहा हूँ और सारे का सारा घर हिल रहा है। निकल रहा है, जंप कर से।
Oh no, what the hell? Very good. Oh, ये क्या? What the heck? इस तरह भाग ये तो बहुत बड़ा है। ये गेम एंटर होती कैसे इन्होंने दे दिया हमें? ओए देने लगा। तो ये क्या? इंसान बजा मेरे भाई बजा। कोई ऊपर यूज कर। यार ये तो पागल हुआ पड़ा है। नो जल्दी किस तरफ जाना है? मुझे कोई समझ नहीं लग रही किस तरफ जाना। मैं बस भाग रहा हूँ। किस तरफ जाऊँ? क्या इस तरफ ही जाना है? हाँ आ जा भाग के। ये तबाह हो सकता है। बैरिकेड कहाँ गया? वो कोई कहाँ है? कोई पास आ गया मेरे? देखिए आवाज़ ऐसे बड़ी अजीब है। वो भी आ रहा है यार। घुटने पे तीर मार दिया उन्होंने। यार कितना कुछ होगा। मर गए क्या? पकड़ लिया बोझड़ी के ने मुझे। घुमा दिया। वो दोनों पे आ रहे हैं यार। ये तो ग्लास हो गए। वो बड़े सारे हो गए। अपनी स्टोरी तो खत्म। इन तक मारा गया यार। There is no way we can survive here. Oh नहीं। वो खुद आ गया। इसने तो एक ही थोड़ा मारा। उसका थोड़ा देखे नीचे कील लगे हुए हैं। वो जा रहे हैं। सारे जा रहे हैं। ऐसा क्यों? ओ यार इस बंदे को जितनी चोटें लगती नहीं ये कोई आम बंदा नहीं है। कोई और बंदा होता ना मेरे जैसा वो पहले पहाड़ में ही मर जाता। शुरू में ही मर जाता जब मियाँ ने उस पर अटैक किया था। ये बंदे ने जितना सरवाइव किया है ना और कोई नहीं कर सकता। नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का ये काम नहीं है। अब तीन उंगलियां हो गई हैं पांच की बजाय हमारे पास। बूढ़ी औरत? ये बूढ़ी औरत? ओ ये फिर इस पहाड़ में कोई बूढ़ी औरत है? पहले पहाड़ में भी कोई बूढ़ी औरत थी। इसमें भी बूढ़ी औरत है। ये वही तो नहीं है क्या? पर उसकी शक्ल तो कुछ और थी। And in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. उसे कह रहा है कि तुम इधर नहीं होना चाहिए। सेफ नहीं है ये जगह। Hey, can you hear me? It's you, the child's father. इसे कैसे पता? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? वो कह रहा है तुम्हें क्या तुम्हारा क्या मतलब है रोज? Rose, yes. Rose इधर है क्या? वो कह रहा है कह रही है कि वो बहुत इन डेंजर में है। मैं बिल्कुल अपने अल्फाज भूल जाता हूँ जब मैं ये गेम खेलता हूँ ना। ये बोलना क्या है? Castle Bell heralds danger. They're coming. No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. वो फिर आ रहे हैं। वो चीजें जो गई हैं वो फिर आ रही हैं। वो कह रही है ये बेल किसी किस्म का सिग्नल है। और रोज इधर है। वो मदर मिरांडा है। पता नहीं कौन है मदर मिरांडा। वो इसे इधर लेके आई है। तो जो रास्ते में एक्सीडेंट हुआ था वो मदर मिरांडा की वजह से हुआ था क्या? शिट। ये क्या चीज है? अच्छा और कैंप फ्लोवर्ड मिल रहा है हमें। ये क्या जी? ये लाइकन्स हैं। ये जो इधर आए थे ये लाइकन्स हैं जिन्होंने हम पे हमला किया था। ठीक है इसके लिए लॉक पिक चाहिए जो पिछले पार्ट में हम यूज़ करते रहे हैं जो यहाँ पे नहीं है क्लियरली।
अच्छा जी, ये साइड से हम आए हैं तो यहाँ नहीं जाना, ये क्लोज हो गई है, यहाँ वो बूढ़ी औरत चली गई है। तो मदर मिरांडा कौन है ये हमने सर्च करना है, व्यू द मैप। अच्छा जी, तो ठीक है, लॉक पिक इस जगह पे तो लॉक पिक नहीं है, यहाँ पे ये जगह इस साइड से क्लोज लग रही है हमें। देखते हैं जी ये क्या जी। वी ऑफर दीज कोर्स ऑफ टू प्रोटेक्ट द विलेज इट्स पीपल एंड हु ब्रेक देम शैल फील मदर मिरांडा वायर अर्थ। तो वो कह रहा है कि ये गोट्स की कुर्बानी वगैरह देते थे लोगों को बचाने के लिए इस जगह के, जिसने भी इसे तबाह किया उसे मदर मिरांडा के गजब से गुजरना पड़ेगा। गेस व्हाट, आई डोंट केयर, सिंस वो हमारी बेटी को उधर लेके आ गई है, उसे लगता है कि हमें परवाह है इस चीज की, इसे पता नहीं इंथन है कौन। ओह, तो इसमें कोई चीज लगनी है जो कि उस कैसल की तरफ जाती है, वो जो किला है अंदर बड़ा सा महल है उसकी तरफ जाती है। सही हो गया, इसे ओपन करते हैं। एक चीज, हाँ ये उसमें लगती है, ये एक उसका पीस है। ठीक हो गया, इसमें सेव करते हैं अपनी गेम जो कि हम हमेशा से करते हैं। ठीक है, ऑलराइट, मैं अपनी वीडियो को यहीं एंड कर रहा हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि ये आपको नेक्स्ट पार्ट कैसा लगा। अपना ख्याल रखें, अपने अपनों का ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। मैं आपको इसके अगले पार्ट में मिलूँगा। खुदा हाफिज़।